بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد والفرقان الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ورتل القرآن ترتيلا اور قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر تلاوت کیا کرو. قرآن کریم میں تجوید قرآن کے حوالے سے آپ کی خدمت میں حاضر ہیں اور الحمدللہ ہم نے تجوید کے حوالے سے کافی سارے قوانین قواعد کو پڑھ لیا اور تقریباً آخری مراحل میں ہیں اور انشاءاللہ زیادہ سے زیادہ پریکٹس کی ضرورت ہے. آج بھی ہم کچھ قواعد پہلے پڑھیں گے, اس کے بعد قرآن پاک سے تلاوت کریں گے اور اس کی پریکٹس کریں گے. تو آج اس ہمارے کورس کا سبق نمبر 21 حروف مقطعات کی ادائیگی کے حوالے سے ہے. حروف مقطعات جو ہیں کیا ہیں اور ان کو کیسے ادا کیا جاتا ہے, تو کم و بیش آپ آگاہ اس چیز سے کہ وہ حروف جو صورتوں کے شروع میں آتے ہیں, 29 ایسی صورتیں جن کے شروع میں حروف مقطعات آتے ہیں اور ان کو الگ الگ حروف تہجی کی طرح پڑھتے ہیں, جیسے الف با اس طرح سے, تو ان کو حروف مقطعات کہتے ہیں. مقطعات بھی کہنے کی وجہ یہ کہ انہیں جدا جدا پڑھے جاتے ہیں, اکٹھے نہیں پڑھے جاتے. مثلا ابھی آپ پہلی مثال دیکھیں, الف لام میم, تو اوپر مد بھی ہوتی تو مد کو ہم اسی طرح سے کھینچ کے پڑھیں گے. الف لام میم, تو میم کے اوپر شد بھی ہے تو غنہ بھی ہوگا. اسی طرح دوسرا ورڈ ہے الف لام میم صاد, اس طرح سے الگ الگ کر کے ان کو پڑھا جا رہا ہے. اسی طرح سے آپ دیکھیں الف لام را, الف لام میم را, قاف ہا یا عین صاد, طه طاسین میم طاسین یاسین صاد حا میم حا میم عین سین قاف قاف نون. یہ کہ سارے حروف مقطعات ہیں, یعنی ان کو حروف تہجی کی طرح الگ الگ کر کے پڑھتے ہیں. صرف یہ کہ جہاں پہ مد ہے شد ہے تو اس کو ہم نے مد کا اصول یا شد کے اعتبار سے تو غنہ کرنا پڑے گا, باقی یعنی کہ الگ الگ کر کے ان کو سیپریٹ کر کے پڑھا جاتا ہے. تو اس کے بعد اگلے حصے میں سبق نمبر 22 میں کچھ بعض علامات ہیں جو کہ ضروری اور اہم علامات ہیں ان کے حوالے سے بات ہے. ان میں سے ایک جو ہے وہ سکتہ, یعنی سکتہ کا مطلب کیا ہوتا ہے, یعنی ہلکا سا پاز کرے. سکتہ والی جگہ پر تھوڑی دیر آواز بند کی جاتی ہے لیکن سانس نہیں توڑا جاتا. قرآن کریم میں سکتہ چار جگہ پہ ہے, مثلا سورہ کہف کی پہلی آیت میں وَلَمْ يَجْعَلْ لَهُ عِوَجًا, اب یہاں پہ سکتہ, یعنی یہاں پہ آپ اس کو تھوڑا سا پاس کریں گے, تھوڑا سا رکیں گے لیکن یعنی آواز بند ہوگی, سانس جاری رہتی ہے اور پھر آگے ملا کے پڑھ گئے. وَلَمْ يَجْعَلْ لَهُ عِوَجًا قِيَمًا, کیا عِوَجًا یہاں پہ چھپ سکتا ہے, اس لیے وَلَمْ يَجْعَلْ لَهُ عِوَجًا قِيَمًا, ٹھیک ہے. تو آگے پھر اس کو ملا کے تھوڑا سا وقفہ کرتے. اسی طرح سورہ یاسین کے آیت 52 میں کہ مِمَّرْ قَدِنَا هَذَا
या मैं रुकवा देने ये थोड़ा सा जो आप पास कर रहे हैं तो इसको कहते हैं सकता, यानी थोड़ा सा आप रुकवा करते हैं, यानी वक्त नहीं है कि आप रुक के दोबारा से आवाज भी रोक दें, सांस भी नए से रिस्क करें, नहीं इस तरह से नहीं होता। सिर्फ हल्की से आवाज बंद होती है लेकिन सांस जारी रहती है, तो इस तरह से इसको कहा जाता है सकता। من مرقد هذا اس طرح سے اس لیے سورہ قیامت میں ایک جگہ ہے وقیل مرق تو یہاں پہ من کے بعد سکتا ہے وقیل من راق اسی طرح سورہ متففین میں کذاب ران تو یہ صرف چار جگہ پہ قرآن کریم میں सकता इसको कहा जाता है, यानी हल्का सा आप जो पास करेंगे यानी आवाज को थोड़ी देर बंद करेंगे और फिर आवाज सांस जारी रहती है और इस तरह से पढ़ा जाता है। तो सकता में यह कि फर्क क्या है वक्त और सकता में, तो सकता वक्त की तरह ही है, फर्क सिर्फ ये है कि वक्त में कलमा के आखिर को साकिन करके सांस लेकर ठहर जाते हैं, लेकिन सकता में सांस नहीं लेते, यहाँ पे सांस जो है वो जारी रहता है, सिर्फ आवाज थोड़ी देर बंद होती है। लिहाजा सूरह काफ की आयत मसल जो आयत जो हमें ऊपर पड़ी है पहली आयत, इसमें सकता इस तरह करेंगे इवजन, ठीक है, तनवीन को इवजन तनवीन को अलिफ में बदल देंगे, इवजन की जगह इवजा, सही है, वलम यजअल लहू इवजा من, इस तरह मर्राक में जो है वो मन के नून को साकिन पढ़कर सकते, अगर हम उसको करते यानी मिला के पढ़ते तो होता मन वो मर्राक, क्योंकि नून के बाद जो है वो रार ये अजवाम होता है, लेकिन यहाँ पे नून साकिन करके मन फिर उसके बाद जो है वो पढ़ेंगे रॉक, सकता करेंगे और आगे रात में मिलाएंगे नहीं। और यही सूरत जो है बल रौन में भी है, बल रौन, ठीक है, तो यहाँ पे अलबत्ता कह रहे हैं कि एक और दो पहले वाले दो जो है उनमें वक्त भी कर सकते हैं सकता भी कर सकते हैं, इसलिए वक्त की अलामत भी वहाँ पे बनी हुई है, तो आज जो है ना वक्त की अलामत है मी में वक्त, तो यहाँ बस इसका मतलब है कि वक्त और सकता में कोई खास फर्क नहीं है, फर्क इतना ही है कि वक्त में आप एक दफा मुकम्मल तौर पर ठहर जाते हैं, आपको साकिन कर देते हैं और सांस नए सिरे से स्टार्ट करते हैं, लेकिन सकता में यह है कि सिर्फ आवाज थोड़ी देर बंद होती है, सांस जारी रहती है और इस तरह से आप जो है वो पढ़ते हैं। और इसी तरह से ये जो अलामतें हैं ला कौफ सिल या सिले, ये जो अलामत कभी आयतों के आखिर में आती हैं, ये निशानात, इन निशानात पे ना ठहरे यानी मिला कर पढ़े, ला का मतलब भी यही है और सिल का मतलब ये कि वसल करो, सिले यानी वसल करना बेहतर है, मिला के पढ़ना बेहतर है। इसी तरह से आइन जो है, आइन जहाँ पे लिखा होता है वो रुकू का निशानी नहीं, यहाँ पे एक रुकू कम्प्लीट हो गया, सही है, तो रुकू वगैरह ये अलबत्ता ये बाद में अलामत डाली गई है, चूंकि ये रुकू का मतलब ये नहीं कि इतना पढ़ के उसके बाद रुकू करते थे, ये खसूसन अहले सुन्नत हजरात जो तरावी वगैरह पढ़ते हैं तो उसके लिए ये अलामत है कि इतनी यहाँ तक पढ़ने के बाद रुकू किया जाता है, फिर इस तरह से मतलब ये कि असल कुरान के अंदर तो नहीं मौजूद, ये अलामत बाद में अपनी सहूलत के लिए डाली गई है। तो बहरहाल चूंकि कुरान करीम में भी जो हमारे यहाँ कुरान पाक तो मौजूद है उसमें होती है, लेकिन अक्सर बात दूसरे जगह पे मसलन ईरान में भी कुरान पाक छपता है उसमें मुमकिन है रुकू की अलामतें आपको ना मिले, क्योंकि वो उस तरह से नहीं होती। इसी तरह से कुछ चीजें मसलन वक्फ उन नबी कहीं लिखा होता है वक्फ उन नबी, यानी ये जिस लफ्ज पर ये वक्फ यानी स्वाद छोटा स्वाद की अलामत हो तो वहां पर ठहरना सुन्नत है, यानी पैगंबर ने इस तरह से वक्फ किया है। इसी तरह कहीं लिखा हुआ रुब लिखा होता है तो रुब का मतलब होता है यानी चौथाई पारा खत्म हो गया, यानी
एक पारे को चार हिस्सों में डिवाइड करें तो चौथाई पारा नु अनुष कहीं लिखा होता है तो निष्कुल आधा असुल सौ लिखा होता है तो यहाँ पौना पारा यानी खत्म हो गया। असजदा यानी एक आयत ये आयत जो खत्म इस पर खत्म होने पर सजदा हो गया आयत को पढ़ने से सुनने से सजदा वाजिब या मुस्ताब हो जाता है। और अहकाम की क्लास में बताया गया कि हमारे फिक्र के मुताबिक तो चार सजदे जो है कुरान पाक की चार आयात है जिनमें सजदा वाजिब है बाकी जगह पे मुस्ताब है। वक्फा सांस और आवाज दोनों को तोड़ देते हैं वहां पे लिखा होता है वक्फा। इमाला कहीं लिखा होता है सही है। माला के मतलब होता है झुकाना मसलन मुजरी है ये अलबत्त कारी हजरात के लिए ज्यादा अहम होता है। और मसलन वो मुजरी हा असल क्या है मुजराहा वर्ड असल मुजराहा है लेकिन इसको इस तरह से रा को झुकाते हुए भी पढ़ सकते हैं मुजरीहा ठीक है। तो अलिफ को या में की तरफ झुकाया जाता है इससे पहले जबर को जेर की तरफ झुकाने का नाम अमाला है ठीक है। जबर था तो जेर में बदल गया मुजरीहा मुजराहा मुजरीहा तो इसको अमाला कहा जाता है। ये भी कुरान कलाम करीम में सिर्फ एक जगह पे है। मुजरीहा का तलफ़ यानी तलफ़ मुजरीहा नहीं है बल्कि कतरे के वजन पर यानी मजरे मजरईहा भी पढ़ते हैं इस पर मुजरी मजरीहा मजरई मजरईहा जैसे यहाँ पर पढ़ते। बहरहाल ये इतना अहम नहीं है जो कारी हजरात जो है जो तिलावत करते हैं उनके लिए ज्यादा वो चीजें होती हैं। हम जो है सिंपली तिलावत करें तो हम वही जो लिखा हुआ है जिस तरह से मजरीहा तो हम मजरीहा पढ़ने काफी है। तशदीद तशदीद के हवाले से पहले तफसील से बात गुजर चुकी है यहाँ पे कुछ अहम चीज बता रहे हैं वो ये कि तशदीद वाला हर्फ दो दफा पढ़ जाता है चूंकि उसके तशदीद का मतलब ये होता है कि ये वर्ड दो दफा है और शद से यानी दो वर्ड को मिलाकर एक वर्ड बन गया है यानी पहले साकिन फिर मुतारिक इसलिए मुशद्दद हर्फ की अदायगी में दोनों हर्फों की जो है वो देर होती है। मसलन इस तरह से अब यहाँ पे बे और बे दोनों को मिला के अब ये क्या हो गया ये मुशद्दद हर्फ जो है नहीं दरहकीकत दो हर्फ है पहला साकिन है दूसरा मुतारिक है। इसी तरह हर्फ मुशद्दद पर वक्फ वो अगर हम इस पे वक्फ करना चाहें तो हर्फ की अदायगी में कदर जो है वो देर होनी चाहिए। मसलन आप क्योंकि मुशद्दद हर्फ से पहले साकिन था फिर मुतारिक हुआ इसी तरह से वक्फ में ये मुतारिक भी साकिन हो गया तो दोनों हर्फ साकिन हो गए तो इस तरह से पढ़ेंगे कि आप उसको मसलन अल मुइज़ तो अल मुइज़ यानी इस तरह से आप थोड़ा सा उसको लंबा करके करेंगे कि यानी दोनों हर्फ अदा हो। अदू ठीक है अदू अदू क्योंकि यहाँ पे मुशद्दद है तो जब हर्फ मुशद्दद के ऊपर आप वक्फ करते हैं तो ये कह रहे कदरे देर करें यानी थोड़ा सा उसको इस तरह से रुकेंगे कि गोया दो हर्फ आप अदा करें। अलन नबी इसी तरह यजुन्नु था तो हमने वक्फ अगर किया तो यजुन इस तरह से यानी ये वक्फ की सूरत में अगर मुशद्दद के ऊपर वक्फ करें तो इस तरह से होगा। और इसी तरह सुकून के हवाले से ये बात जो है वो पहले वाले रूफ में गुजर चुकी है इसके हवाले से तफसील के साथ यहाँ पे कुछ अहम चीजें भी अहम की जा रही है सुकून के हवाले से। सुकून की अदायगी ये है कि आप में हरकत या हिलने की कैफियत नहीं होनी चाहिए जब आप सुकून पर के साथ अदा करते हैं तो इसीलिए मसल आप कहते हैं मीम के ऊपर अगर साकिन है हर्फ तो क्या कहेंगे अल्हम्दु लाम को या इसी तरह अनअंतु में नून नून और मीम जो है इनको हलाना नहीं चाहिए। बाद दफा लोग अलहम्दु पढ़ते हैं लाम के ऊपर सुकून है तो लाम को आप हरकत नहीं दे अलहम्दु नहीं अलहम्दु अलहम्दु अन अम
सकता है, यानी साकिन। सुकून का मतलब यह कि आप साकिन है, इसको जरा सी भी हरकत नहीं देनी चाहिए। इसी तरह नून है कुटनी क्या है, ये मीम छोटी जो मीम होती है, छोटी मीम की तरह का, जैसे छोटी मीम होती है इसी तरह छोटी मीम की तरह एक नून भी होता है, छोटा नून दो लफ्जों के दरमियान लिखा हुआ होता है, इसे अगले लफ्ज के साथ मिलाकर पढ़ा जाए। नून कुटनी का मतलब है इस लफ्ज को आगे लफ्ज कर मिलाकर पढ़ा जाए, लेकिन अगर पहला लफ्ज साथ न मिलाए तो छोटा नून नहीं पढ़ा जाएगा, यानी वक्त की सूरत में नहीं पढ़ा जाए। अगर आप उसको आगे मिला के पढ़ना चाहें तो छोटे से नून को साथ पढ़ेंगे, लेकिन अगर आप उस पर वक्त करना चाहें तो ये नहीं पढ़ेंगे। जैसे मिसाल के तौर पर कदीरुनिल्लाजी, तो इसको नून कुतनी कहते हैं, जो तरमीम था तो नून में बदल गया कदीरुनिल्लाजी। अगर हम वक्त करें कदीर फिर आगे पढ़ेंगे अल्लाजी तो नून को नहीं पढ़ेंगे, लेकिन जब आप मिला के पढ़ रहे हैं तो इस नून को पढ़ेंगे, इस नून को उतनी इसको कहा जाता है कदीरुन लजी। इसी तरह लो माजातेन लजी, ये छोटा सा जो नून है, इसी तरह आदनिल उला, इसको नून एक उतनी कहा जाता है कि इसको मिला के जब आप पढ़ रहे हो तो नून को साथ पढ़ा जाएगा। तो इसी तरह से एक और अहम बात जो इन के अंदर आई है आखिरी एम पॉइंट्स के अंदर, वो ये चीज है कि कुरान में चार ऐसे अल्फाज हैं जो स्वाद से लिखे जाते हैं और स्वाद पर छोटा सा सीन लिखा होता है, स्वाद है लेकिन सीन पढ़ा जाता है। जैसे यहाँ पे चार जगह पे है फकत कुरान पाक में, जब सोतो, अब ऊपर छोटा सा सीन लिखा हुआ है, यानी असल पढ़ा, यानी स्वाद है लेकिन पढ़ा सीन जा रहा है, जब सोतो। इसी तरह बस बस तौतन अल मुसाई तेरून बे मुसाई तेर, तो यहाँ पे आप देखिए पहले दो अल्फाज में सिर्फ सीन ही पढ़ेंगे, जब सोतो बस तौतन, तीसरे में अलमुसाइतिरून में सीन और स्वाद दोनों पढ़ना जायज है, अलमुसाइतिरून अलमुसाइतिरून दोनों पढ़ना जायज है, और चौथे में मुसाइतिर में चार में सिर्फ स्वाद पढ़ना, ये मुसाइतिर सीन लिखा लेकिन आपने स्वाद पढ़ना। तो ये चार फकत जगह है कुरान पाक में कि जहाँ पे ऊपर छोटा सा सीन लिखा होता है और उसमें अब दो सीन की जगह स्वाद पढ़ते है। अच्छा, इसी तरह आप देखें लातामन्ना, इसको हम पढ़ने का क्या तरीका है, लातामन्ना कहते हैं कि यहाँ पे जो नून है ना, नून मुशद्दद तशदीद की वजह से ये पहले साकिन पढ़ा जाएगा फिर मुतहरक, जिस वक्त पहले साकिन पढ़े तो दोनों होठों को गोल करें करने और साथ ही अलिफ के बराबर गुन्ना भी करेंगे क्योंकि मुशद्दद है और हर नून मुशद्दद पर में गुन्ना जरूरी है, जब नून को मुतारिक पढ़े तो होंठों में गोलाई बिल्कुल न रहे, इस तरह पढ़ने को इश्माम कहते हैं। ठीक है, लातामन्ना। इसी तरह लफ्ज अअजमी जो है वो के दूसरे हमजा को नरमी के साथ पढ़े, इसको तस्हील कहते हैं, जैसे आ आ दो हमजा एक हमजा फिर उसके बाद दूसरा हमजा दो हमजा है तो दूसरे हमजा को नरमी आ जमीयुन। तो ये दो जगह जो हमजा है दूसरे हमजा को जब आप नरमी से पढ़े इसको तस्हील कहते हैं, आ पहला जो है वो हमजा आ जमीयुन। इसी तरह बसत्तो अहत्तो मा फर्रत्तो, इन चारों हर्फों को पढ़ने का तरीका यह है कि पहले ता को मोटा और दूसरे ता को बारीक अदा करें, बसत्तो अहत्तो। तो चूंकि ता है पहला ता है दूसरा ता है तो लिहाजा पहले को ता को मोटा और दूसरे को बारीक, इसको दवा में नाकिस भी कहते हैं। इसी तरह लफ्ज अलम नाखलुकुम
को पढ़ने के दो तरीके हैं, काफ को की आवाज को बिल्कुल खत्म करके सिर्फ एक काफ अदा मुशद्दद अदा करें, फिर काफ है। तो हम पहले ये हो सकता है कि दूसरी काफ की पहले वाली काफ है इसकी आवाज को बिल्कुल खत्म करके सिर्फ एक काफ मुशद्दद पड़े, इसको अदवा में काम कहते हैं अलम नखलुकुम। दूसरा तरीका ये कि पहले काफ को मोटा फिर काफ दूसरी काफ को बारीक, अलम नखलुकुम काफ क्या अलम नखलुकुम, इसको अदवा में ना कर सकते। तो इसको दोनों तरीके से पढ़ सकते हैं, यदि दोनों काफों को मिला के ही मुशद्दद पढ़ने या पहले काफ को मोटा दूसरे को बारीक। बेसल इस्मुल फुसूक को बेसल बेसल लिस्म, इस तरह से अदायगी होगी, बेसल इस्म है बेसल लिस्म, बेसल लिस्म चूंकि अलिफ ना अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा सिर्फ लाम पढ़ा जाएगा, बेसल लिस्मुल फुसूक पढ़ेंगे क्योंकि अल इस्म में अलिफ लाम और इस्म दोनों के हमजा नहीं पढ़े जाएंगे जबकि लिखने में बाकी रहेंगे। ये कुछ ऐसी चीजें थी जो इसके अलावा थी, यानी कुछ ऐसी चीजें कवायद में से इस्तेसना चीजें हैं कि जो बाद जगह पे कुरान पाक में मौजूद है, इनके हवाले से यहाँ पे बात की गई।